Hello, I welcome you back to an exam igniter. Here we are coming with what you must know about exams. You have many thoughts. सबको ये पता है कि इतनी सैलरी मिलती है ये टाइप की एग्जाम है, लेकिन वेरी फ्यू पीपल नो कि एक्चुअल में एग्जाम में होता क्या है, हमको क्या करना है, उसके आगे हम क्या बनने वाले हैं, ये सब नहीं पता होता है. तो नाउ एग्जाम इग्नाइटर विल से यू the all details of these things. Okay, let's start. Okay, now top 10 bank exams you want to focus on or you can focus on. Every bank exam is divided into three patterns. You all know, first is SBI for only for the SBI branches, State Bank of India. Second one is IBPS for all the banking sector, means all the private banks, let it be an ICICI, Allahabad Bank or whatsoever. And third comes the RBI, Indian Bank, Reserve Bank of India. Okay, now we'll talk about the seniority or the toughest pattern about this exam. SBI can be said to be the second. First toughest would be RBI and last would be the IBPS. Now we'll see each one in detail. SBI और IBPS में तीनों में सेम ही टाइप की एग्जाम होती है. तीन एग्जाम्स कौन कौन सी है? आइदर यू कैन बी अ PO, प्रोबेशनरी ऑफिसर, यू कैन बी अ क्लर्क और यू कैन बी एन SO. SO मीन्स वॉट? स्पेशलिस्ट ऑफिसर, मीन्स यू आर स्पेशलाइज्ड इन समथिंग. हियर इन SO, नॉट एवरी वन कैन अप्लाई टू दिस एग्जाम्स. Only the few candidates, suppose for IT sector, only the candidates who have done, जिसने M.Tech CS किया है या B.Tech CS किया है या B.Sc IT किया है, those people can apply. The other thing can be in finance, the persons who have done their MBA in finance or they have done their financial courses, they can apply for the SO finance sector. But all can't apply. Clear with this? What SO actually does? If you became an IBPS or SBI SO, तुम्हारे functions क्या रहेंगे? तो functions can be like, you will be performing the specialist operations, like IT persons will be enlarging the banking sector to the up using digitalizations, or they can be maintaining the account statements and all, or they can be maintaining the e-transactions on all. What now we'll talk about PO. What exactly PO will do? PO is a probationary officer. Okay, many wants to be this. This comes with an approximate salary of 50,000 to 60,000. Okay, now ये तो तुमको सबको पता है, लेकिन जो नहीं पता है वो क्या है? हमको ये नहीं पता कि PO के roles क्या है, PO bank में जाके क्या करने वाला है actually. तो initially you will be given each and every task, like you would be given in financing, you would be given in loan management bhi milenga, customer complaints bhi handle karni pad sakti. But as and when you grow up aur tumhare bosses ne tumko watches lagaya, you will be finalized with one sector. Okay, so initially PO performance, finances bhi perform karega, loan management bhi perform karega aur sab kuch. Okay, hope you are clear with PO and SO. Now let's come to the clerical. Now clerical sector will come with an graduation minimum iske liye bhi, ya fir some of the jobs can be like you can be 10+2, but that's the minimum education. Now what actually clerk will do? Clerk kya karega? Clerk will maintaining the details of accounts or anything, detail of the customers in the bank. The maintain, some can be SWO, जो विंडोज पे जो लोग बैठे रहते हैं, जिनसे हम हमारा पूरी क्वीरीज वगैरह पूछते हैं, हमको जो डाउट्स है, वो एक एन क्लरिकल जॉब का एग्जाम्पल है. और सैलरी कैन बी अप्रोक्सीमेटली रफली 20,000 to 30,000. इट विल इंक्रीज डिपेंडिंग अपॉन द वे यू गो अप, इट डिपेंड्स ऑन योर स्किल्स एंड एवरीथिंग. सो होप आई एम क्लियर विथ SBI PO and SBI SO, IBPO, IBPS PO, IBPS SO and both clerical. Now we'll come to an RBI. RBI, as you all know, this exam is little tough, but here you get an
गुड अपॉर्चुनिटी इन सेंस कि नथिंग इज लाइक यही कर रहे हैं हम सालों से, हमेशा वहाँ पे कुछ तो नया आता है. ओके, सो मैनी ऑफ यू हैव नॉट थॉट ऑफ दिस एग्जाम एज एन वेरी इंपॉर्टेंट, बट आई विल से कि हमने इस पे भी बहुत अच्छा कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए. ओके, नाउ वन थिंग देयर इज इज रिटन इन द स्लाइड दैट RBI ऑफिसर ग्रेड सी, दिस डजेंट हैव एनी एग्जाम. फर्स्ट यू नीड टू क्लियर द ग्रेड बी एग्जाम क्लियर करने के बाद हम एक्चुअली क्या करेंगे मैम, यू विल बी डूइंग द मेजर टास्क, जैसे ट्रांसफर ऑफ करेंसी कैन हैपन, यू कैन इवन वर्क ऑन हाउ इन्फ्लेमेशन विल बी रिड्यूस एंड एवरीथिंग. नाउ यू माइट थिंक ये इन्फ्लेमेशन क्या है, इन्फ्लेमेशन इज एन कंट्रोल ऑफ फ्लो ऑफ मनी, पैसा कहाँ से कहाँ जा रहा है ये हमको पता करना है. ओके, सो यू विल बी वर्किंग मोर एज एन रिसर्च ऑफिसर रादर देन डूइंग द सेम थिंग्स. ओके, सो आई विल लिटरली फोकस ऑन दिस RBI ग्रेड बी ऑफिसर. होप दिस ऑल 10 एग्जाम्स आर वेरी क्लियर टू यू. ओके, नाउ विल टॉक कि हर एग्जाम का पेपर डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, किसमें कितनी लेवल्स है एंड एवरीथिंग. चल नेक्स्ट, मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. ओके, नाउ बैंक एग्जाम विल टॉक अबाउट PO और क्लेरिकल और एवरीथिंग. क्या है हर एग्जाम्स का पैटर्न, 3 लेवल होनी है ये सबको पता है. पहली होंगी प्री का हम पूरा देखेंगे वहाँ पे क्या क्या है, कौन कौन से 3 सब्जेक्ट है. तो इंग्लिश इज कंपल्सरी, यू ऑल नो दैट, एप्टी एंड रीजनिंग. नाउ मैनी ऑफ यू विल बी थिंकिंग मैम ये ऐसा क्यों बनाया है कि सबको फिक्स टाइमिंग्स दिए हैं, हमको कभी रीजनिंग करना है कभी एप्टी करना है तो वो क्यों नहीं पॉसिबिलिटी है. अर्लियर इट वॉज विद दैट सेम पैटर्न कि यू कैन डू एनी थिंग वेन यू वॉन्ट, बट नाउ इट डजेंट कम. क्यों, क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है, हमको देखना है कि और क्या हाँ तुम अच्छा कर सकते. बट आई स्टिल से कि तुम लोगों को मेजर कट ऑफ्स को ध्यान रखना है कि हम किस में स्ट्रॉन्ग है, तो यू कैन क्रैक दैट वे. ओके, लेट्स गो बैक टू द स्लाइड. क्या क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज नंबर ऑफ क्वेश्चन 30, मैक्सिमम मार्क्स 30, मतलब कितना एक क्वेश्चन को एक मार्क, और निगेटिव मार्किंग इन एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स लाइक PO और क्लरिकल देर इज 0.25 का निगेटिव मार्किंग, मतलब 1/4 मार्क विल बी रिड्यूस इफ यू आंसर द क्वेश्चन रॉन्ग. ओके, नाउ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स, सेम गोज विद द रीजनिंग. ओके, जो बैंकिंग सेक्टर है ना वहाँ क्वांट यू कैन क्रैक, बिकॉज क्वाड्रेटिक इक्वेशंस अगर तुमको अच्छे से आता है, सिंप्लीफिकेशन अच्छे से आता है, सो दिस 2 चैप्टर विल श्योरली मेक यू टू क्लियर द कट ऑफ. प्रॉब्लम इज विथ रीजनिंग, रीजनिंग बहुत टफ आता है. वो जो पहले तुमने पढ़ा होगा कि जो अरेंजमेंट्स वगैरह है, नाउ इट इज नॉट दैट सिंपल. सो यहाँ पे तुमको रीजनिंग पे बहुत मेहनत लेना है. ओके, बट एज यू ऑल नो एग्जाम इग्नाइटर विल ऑलवेज कम विद सम ट्रिक्स एंड टेक्निक्स विथ फॉर यू. ओके, द नेक्स्ट लेवल विल बी मेन्स. मेन्स क्या, प्री क्लियर हो गया, सारे कट ऑफ्स भी क्लियर हो गए, इंडिविजुअल मेन कट ऑफ एवरीथिंग इज क्लियर. अब हमको क्या करना है एक्चुअली, तो हमको क्या करना है, हमको फिर से रीजनिंग ही पढ़ना है, लेकिन रीजनिंग और अच्छे से पढ़ना है. अभी कितने क्वेश्चंस हो गए, 45 क्वेश्चन फॉर 60 मार्क्स, सम में भी 2 सम में भी 1 मार्क्स, सो द डिस्ट्रीब्यूशन इज अनइवन. ओके, नेक्स्ट कैटेगरी इज वेरी इंपॉर्टेंट, डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन. यहाँ पे हम बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि DI में बढ़ना क्या वाला है, इट विल बी सेम पैराग्राफ्स, बार चार्ट, सिर्फ हमको अगर परसेंटेजेस और प्रॉफिट लॉस अच्छे से आता है तो वी कैन श्योरली क्रैक दिस सेक्शन. नाउ बैंकिंग अवेयरनेस थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, अगर थियरी अच्छे से पढ़ते हो, यू आर अपडेटेड अबाउट एवरीथिंग दैट इज हैपनिंग विद बैंक, देन यू कैन श्योरली क्लियर दिस. एग्जाम्स एंड ड्यूरेशन यू कैन सी साइमल्टेनियसली. ओके, इंग्लिश लैंग्वेज अगेन इट इज वॉट 35 क्वेश्चन फॉर हाउ मच मार्क, 40 मार्क्स, द टोटल पेपर विल बी ऑफ हाउ मच, 200 मार्क्स. ओके, इसके बाद में क्या होता है कि ये तो 3 घंटे का पेपर तुमने दे दिया, नाउ कम्स विथ एन डिस्क्रिप्टिव टेस्ट ऑल्सो, कि तुमको इंग्लिश में एसे राइटिंग, लेटर राइटिंग ये भी करके बताना है. इफ यू क्लियर दिस देन यू गो फॉर एन इंटरव्यू. इंटरव्यू जाने के लिए अभी SBI में
यू हैव टू क्लियर द इंटरव्यू अलॉन्ग विथ इफ देर इज सम पैटर्न यू हैव टू क्लियर जी डी टू सिमिलरली आई बी पी एस इज ऑल्सो फोकसिंग ऑन जी डी वट डू यू मीन बाई जी डी नाउ ग्रुप डिस्कशन आप और हम बैठे एंड विल डिस्कस ऑन सेम टॉपिक और ये हमको हमेशा ध्यान रखना है कि जी डी इज नॉट एन डिबेट देर हम डिस्कस करने बैठे फाइट करने नहीं बैठे तो स्टूडेंट्स मैनी स्टूडेंट आफ्टर क्लियरिंग दिस टू ए प्री एंड मेंस दे गो ऑफ विथ एन इंटरव्यू जब अब बस होने ही वाला है तब तुम निकल जाते हो तो एग्जाम इग्नाइटर विल बी हेल्पिंग यू टिल द एंड हम प्री से स्टार्ट करेंगे और इंटरव्यू तक भी हम लोग रहेंगे ओके नेक्स्ट ये मैंने IBPS और SBI की बात की बट RBI का पेपर एकदम सेम नहीं होता है इट इज डिफरेंट लिटिल डिफरेंट इन द सेंस कि अब यह कंपोजिट टाइम है तुमको जब जो सेक्शन सॉल्व करना है तुम वो कर सकते हैं एंड द मोर फोकस इज ऑन जर्नल अवेयरनेस एज आई अर्लियर सेड कि RBI उतना सिंपल नहीं है तुमको अभी सोसाइटी में क्या हो रहा है या पूरा इंडिया में क्या हो रहा है वो सब जान के फिर तुमको तुम्हारे कुछ रिफॉर्म्स के साथ बाहर आना है तो जर्नल अवेयरनेस का नॉलेज होना इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट कम्स विथ एन 80 मार्क्स द हाइएस्ट डिस्ट्रीब्यूशन इटसेल्फ इन द प्री पेपर ओके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रीजनिंग में भी बहुत डिफरेंस है कौन 30 मार्क्स का है तो वहाँ रीजनिंग 60 मार्क्स का है बट इंग्लिश इज सेम सो हमको RBI के पेपर में व्हाट मेजर वी हैव टू फोकस ऑन वी हैव टू फोकस ऑन जर्नल अवेयरनेस एंड सेकंड वी हैव टू फोकस ऑन व्हाट रीजनिंग और ये दो सेक्शन हमने अच्छे से क्रैक किए तो वी कैन स्टडी फॉर क्वांट ऑल्सो क्योंकि क्वांट एकदम सिंपल लेवल का नहीं आएगा यहाँ इट वॉन्ट बी कि 5 क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के आ गए और 5 क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गए और मेरा कट ऑफ क्लियर होगा नहीं इट वुड बी एन नंबर ऑफ थिंग्स वहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री भी आ सकता मेजरेशंस भी आ सकता एलिगेशंस प्रॉफिट एंड लॉस एनीथिंग बट डोंट वरी वी आर ऑलवेज देयर फॉर यू ओके नाउ कम्स इन मेन्स पेपर लिखना है डिस्क्रिप्टिव है द मेजर प्रॉब्लम विद दिस जनरेशन इज सबको लिखना जान पे आता है यू आर टू हैबिचुएटेड टू द थिंग ऑफ टाइपिंग दैट यू आर नॉट हैबिचुएटेड टू राइटिंग बट अब क्या करें यू हैव टू फर्स्ट इज इकोनॉमिक्स अगेन ये आना जरूरी है तभी तुम पूरा इकोनॉमिकल स्ट्रैटेजी इकोनॉमिक ग्रोथ पूरा तुम्हारे कंट्री का तुम प्लान कर सकते हो ओके बट दिस इज एन ऑब्जेक्टिव अ वेरी गुड न्यूज एंड फॉर 100 मार्क्स एंड द टाइम यू गेट इज 1.5 आवर मतलब ऑलमोस्ट सब क्वेश्चन सॉल्व करने को तुमको 50 सेकेंड्स तो मिल ही रहा है तो इट इज़ वेरी गुड ओके इंग्लिश राइटिंग स्किल लिखना नहीं है मैंने तुमको बोला है यहाँ पे यू आर वेरी लकी दैट नाउ यू कैन टाइप ऑल्सो बट समवेयर इफ यू आर नॉट पॉसिबल देर कैन बी एन रिटर्न एग्जाम ऑल्सो ओके तो टाइप करना है पर टाइप क्या करना है कुछ भी टाइप नहीं करना है यू हैव टू राइट ऐसे ऐसे वो सब नहीं आने वाले हैं कि मेरी मदर माय मॉम माय डैड या माय कंट्री ऐसा नहीं ऐसे आएगा ऐसे विल बी योर इकोनॉमिकल ग्रोथ सोशल रिफॉर्म्स तो थोड़ा हमको इसमें बहुत पढ़ना है हमको रिफाइन करना है ग्रामेटिकली भी और टेक्निकली भी ओके नेक्स्ट इज फाइनेंस एंड मैनेजमेंट Everything related to banking exam will surely come to this point. बात आखिर हम कर क्या रहे हैं फाइनेंस की कि कैसे हम उसको ग्रो करें कैसे हमारे कंट्री को अच्छे से आगे बढ़ाएं तो दैट्स वाई दिस ऑल दिस चैप्टर्स आर विद द RBI exams. और ये सब क्लियर होने के बाद में फिर क्या होगा यू विल बी गिवन अगेन द सेम राउंड कि तुमको इंटरव्यू को जाना है और इंटरव्यू यहाँ पे इट इज लिटिल बिट टफ बट नॉट नो नीड टू वरी इफ यू क्लियर दिस प्री एंड मेंस विल श्योरली क्लियर द इंटरव्यू ओके एंड एज आई से कि वी विल श्योरली बी विथ यू ओके नाउ कम्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इज डिफरेंट डिपेंडिंग अपॉन द कास्ट एंड ऑल एवरीथिंग यू हैव Suppose if you are an open candidate, you belong to a general category, then 20 to 30 years is the age limit. But if you belong to some other category, the age limit varies. Nationality must be Indian. Again, if you belong to some other country, you need to produce some documents and all. Okay. But ek criteria sab mein same hai ki you need to be graduate.
तुम बिना ग्रेजुएशन के नहीं देंगे, और ग्रेजुएशन शुड बी ऑन रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। कुछ भी यूनिवर्सिटी से कर ली और फेक डिग्री प्रोड्यूस करना, वो हम सब यहाँ पे वैलिड नहीं। सो फोकस ऑन मीन्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो हम सबका ही क्लियर ही हो जाता है, क्योंकि वी ऑल मेजर क्राउड इज इंडियन और हमने सब में ग्रेजुएशन तो किया ही है। ओके, ओनली प्रॉब्लम इज विथ एसओ। एसओ में ग्रेजुएशन इज विथ एन स्पेसिफिक फील्ड, एज आई अर्लियर सेड यू। ओके, नाउ वील टॉक अबाउट द एक्चुअल सिलेबस कैसा है। हमने सेक्शन तो डिवाइड कर लिए कि कॉन्ट होने वाला है, रीजनिंग होने वाला है और इंग्लिश होने वाला है। तो कॉन्ट में क्या क्या, कॉन्ट इज नॉट एन अनबाउंडेड बॉक्स, मतलब एक बॉक्स में बहुत सारा डाल दिया और कॉन्ट खत्म हो गया, ऐसा नहीं। वो तो प्रियंका काम है, उसमें कुछ भी चेंजेस हो सकते। तुम बोलोगे कि सिर्फ सिंप्लीफिकेशन का प्रॉब्लम आया तो उसमें परसेंटेजेस मत दो, तो दिस इज नॉट पॉसिबल। तो हमको यहाँ पे क्वांट में सब कुछ है, नंबर सिस्टम है, परसेंटेजेस है, प्रॉफिट एंड लॉस है, बट एज अर्लियर सेड कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सिंप्लीफिकेशन, एवरेजेस, दिस आर मेजर टॉपिक, बट ये सब सॉल्व करने के लिए तुमको पहले का कुछ तो आना जरूरी है। ओके, तो क्वांट विल कम विद द नंबर ऑफ थिंग्स यू आर सेइंग सीइंग ऑन द स्लाइड। टाइम एंड डिस्टेंस होगा, टाइम एंड वर्क होगा, एवरीथिंग। एज एन ऑन वी गो फॉरवर्ड विल डिस्कस एवरीथिंग फ्रॉम द सिंपलेस्ट टू द हार्डेस्ट टॉपिक रिलेटेड टू क्वांट रीजनिंग। कोडिंग डिकोडिंग आएगा, पहले वो ऐसे क्वेश्चंस आते थे कोडिंग डिकोडिंग के, कि ए इज कोडेड एज जेड, देन बी विल बी कोडेड एज वाई, तो सी कैसे कोड होगा। ऐसे क्वेश्चंस अब कोडिंग डिकोडिंग के नहीं आते। हियर वील स्पीक ट्रूथ, हम तुमको ड्रीम्स दिखाएंगे बट विद द करेक्ट वे, हम रॉन्ग वे पे विल नॉट बी फोकसिंग। ओके, फिर कोडेड इन इक्वेलिटीज, जैसे तुमने देखे होंगे बड़े बड़े प्रॉब्लम्स आते हैं कि इनको अरेंज करो, बहुत सारे नंबर्स और बहुत सारे वर्ड्स मिक्स करके देते हैं, तो दैट इज सिलोइजम्स। ऑल एज आर बी, ऑल वीज आर सी, सम ए एंड वी आर नॉट सी, ऑल गेट कंफ्यूज। कुछ भी हमको स्ट्राइक ही नहीं होता ब्रेन में कि क्या कर रहे, सी बी ए ऑल नो। सो थोड़ा पढ़ना पड़ेगा एज अर्ली से। द मेजर फोकस इज ऑन पजल्स, अरेंजमेंट्स, एंड एक माय वर्ड, इसके लिए यू नीड टू बी वेरी स्मार्ट। हमको यहाँ पे मेहनत नहीं करनी, हमको यहाँ पे प्रैक्टिस करनी है और ट्रिक्स ढूंढनी है, और वो प्रैक्टिस करते वक्त हमको मेहनत करनी है। सो बी प्रिपेयर्ड विद दिस। ओके, नेक्स्ट कम्स विथ इंग्लिश। इंग्लिश में क्या होता है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, पैरा जंबल्स, क्लोज टेस्ट, एवरीथिंग कैन बी क्लियर्ड इन इंग्लिश इफ यू गो विथ एन राइट एक्सपोजर, मतलब तुम्हारे पास अगर परफेक्ट मटेरियल है। क्योंकि इंग्लिश भी ऐसा नहीं है कि तीन बुक पढ़ ली और वो हो गया, बट यू नीड टू बी वेरी श्योर अबाउट द मटेरियल्स यू आर कैचिंग अप विथ। ओके, क्योंकि पैराग्राफ भी पढ़ना है, तो कैसे पढ़ना है, क्या कब टिक करना है, ये थोड़ा बहुत डिफिकल्ट है। ओके, कंप्यूटर्स कम आएगा हमको, नेक्स्ट लेवल में आएगा। सो या प्री में भी हो तो तुमको इसमें कुछ ऐसा एकदम डीप कंप्यूटर नहीं आएगा कि राइट एंड सी प्लस प्लस प्रोग्राम, ऐसा कुछ नहीं आने वाला। वो एसओ के लिए आएगा, वहाँ पे भी उनको प्रोग्रामिंग में ऑब्जेक्टिव आंसर करना है, तो डोंट वरी अबाउट दिस मच। हार्डली एंड 3 आवर्स का सेशन एंड यू कैन वेरी इजीली गेट क्लियर विथ कॉम्प्यूटर्स। ओके, करंट अफेयर्स क्या, ये तो रोज ही पढ़ना है, मतलब आज इंडिया जीत गई तो हमेशा इंडिया जीतेंगे, क्रिकेट मैच में ये कंपलसरी नहीं है। फिर अभी बैंकिंग सेक्टर में क्या न्यू अपॉइंटमेंट्स हुई है, कौन सी नई स्ट्रैटेजी लॉन्च हुई है, द कोरोना वायरस गवर्नमेंट का प्लान ऑफ दैट 20 लाख, यू हैव टू रीड एवरीथिंग अबाउट दैट। फ्रॉम डिफेंस टू स्पोर्ट्स हमको सब पढ़ना है, तो पेपर पढ़ना है। इफ़ यू आर नॉट हैबिचुएटेड टू रीडिंग द पेपर, स्टार्ट रीडिंग इट नाउ इटसेल्फ। अभी तो इतना अच्छा हो गया कि यू गेट एन ई पेपर्स ऑल्सो, सो स्टार्ट डूइंग दैट। वो आगे के लिए भी यू विल बी हेल्पफुल फॉर दैट। नाउ बैंकिंग, ये क्या है, बैंक में कैसे काम होता, क्या फ्लोइंग स्ट्रक्चर है, कौन से सॉफ्टवेयर्स पे वो वर्क करते वगैरह,
ये सब तुमको यहाँ से जानना है कि पॉलिसीज कौन सी है, कौन सा बैंक कैसे लोन का क्या पॉलिसी है, या इन्वेस्टमेंट की क्या पॉलिसी है, या एफडी की क्या पॉलिसी है. यू नीड टू रीड ईच एंड एवरीथिंग, बट अगेन द मटेरियल इज वास्ट. यू नीड टू बी फोकस ऑन दिस मच, बट दैट शुड बी वेरी रिफाइंड, वेरी करेक्ट. तो ये कहाँ से होगा, क्योंकि एज आई अर्लियर सेड, वी विल बी कमिंग विद एन ह्यूज स्क्रूटिनिटी. हम तुमको वो देंगे जो रियली हेल्पफुल है. वी वॉन्ट बी गिविंग यू 10 बुक्स की ये सब पढ़ लो और तुम एग्जाम पास हो जाएंगे, तो मतलब ही क्या है. विल बी कमिंग विद एन शॉर्ट, सिंपल एंड हेल्पफुल मटेरियल. नाउ लेट्स टॉक अबाउट कट ऑफ. इंडिविजुअल कट ऑफ है, ये बात दिमाग में अच्छे से बैठा लो कि हर सेक्शन को इंडिविजुअल कट ऑफ है. अभी यहाँ पे हम जैसे देख रहे हैं कि मैक्सिमम स्कोर कितना है और कट ऑफ कितना है. तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए इट इज 10, अप्रोक्सीमेटली 10-11. इट वेरीज अपॉन द कास्ट एंड एवरीथिंग. एंड फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग एबिलिटी, रीजनिंग गोज विद अगेन 10-11. कॉन्ट गोज विथ 9, इंग्लिश गोज विथ 11. नॉट, इट इज ऑल अप्रोक्सीमेट. हम कुछ ये फिक्स बात नहीं कर सकते, बट यू नीड टू क्लियर इंडिविजुअल कट ऑफ. और अगर इंडिविजुअल कट ऑफ क्लियर भी हो गया, तो यू नीड टू बी क्लियर विथ टोटल कट ऑफ ऑल्सो. सो बी प्रिपेयर फॉर दिस. थोड़ी सी कॉम्पिटिशन है, पर जहाँ कॉम्पिटिशन नहीं है वहाँ पढ़ने का मजा भी नहीं. ओके, दिस वॉज अबाउट प्री. लेट्स गो टू मेन्स. रीजनिंग का कट ऑफ एज यू सी इट इज अप्रोक्सीमेटली 8, इंग्लिश का इट्स 15. डेटा एनालिसिस, जिसके बारे में हम इतनी बात कर रहे थे, वहाँ पे तुम देखो मैक्सिमम स्कोर, मैक्सिमम मार्क्स 60 और कट ऑफ सिर्फ 5.25 है. और मैंने बोला था ये तो बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, तो कहाँ प्रॉब्लम हो रही है? द स्ट्रैटेजी यू आर प्लानिंग इज मिसिंग. तो दिस इज वेरी नीड ऑफ द डे कि यू कम विथ एन राइट मटेरियल एंड राइट थिंग. ओके, अगेन इंग्लिश का कट ऑफ इज लिटिल हायर, 10 मार्क्स फॉर एन जर्नल कैटेगरी कैंडिडेट. बट एज आई से कि वो हो जाएगा, इट इज नॉट दैट टफ. तो दिस वॉज एन मेन कट ऑफ का गाइड. होप यू आर क्लियर विद दिस कट ऑफ फॉर प्री एंड मेन्स. ये कट ऑफ बता के मुझे तुम्हें डराना नहीं है, बट आई एम सेइंग कि ये इतना होता है. और तुम देखो ये कुछ इतना मैक्सिमम भी नहीं है, इट इज वेरी नॉर्मल, वेरी डाउन टू अर्थ, जो हम इजिली कर सकते हैं. ओके ओके, होप यू आर लाइकिंग दिस. इन नेक्स्ट वीडियो अब हम ट्रूली एकेडमिक्स की बात करेंगे. द वेरी फर्स्ट वीडियो विल बी कि मैथ्स इज एक्चुअली वॉट, वॉट इज कॉन्ट, वॉट आर ट्रिक्स एंड टेक्निक. एंड सेम विल गो विथ रीजनिंग. रीजनिंग में क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कब कितना पढ़ना है, किसको कितना टाइम डिवोट करना है, विल टॉक अबाउट एवरीथिंग. द मैक्सिमम मार्क्स कौन से पैटर्न को है या कौन सा एक चैप्टर को है, एवरीथिंग. ओके, सो इफ यू लाइक इट प्लीज सब्सक्राइब अस. एंड इफ यू हैव एनी डाउट, मेल अस एट examigniter@gmail.com एंड हिट द बेल आइकॉन सो दैट यू कैन सी आवर नेक्स्ट वीडियो एंड एट द वेरी फर्स्ट रेट. ओके.